हैं? बच्चे को अगर कफ हो रहा है तो उसमें क्या देखा जाए? कौन से सिम्पटम्स देखे जाएँ? सो कॉफ बड़ा ही कॉमनली जो है यूज्ड वर्ड है और उसको अलग-अलग मीनिंग्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है। मेरे मुताबिक खांसी को कफ कहते हैं। खांसना, उसको कफ कहा जाता है, अंग्रेजी वर्ड खांसी का कफ है। और कफ एक बॉडी का प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है। मिसाल के तौर पर आपकी आँख की तरफ कोई मिट्टी या ऑब्जेक्ट आया, आपकी बॉडी आँख को बंद कर देगी, प्रोटेक्शन। आपकी तरफ कोई चीज़ उड़ती हुई आई, आपने हाथ रखा, प्रोटेक्शन। उसी तरीके से खांसी है, अगर एयर पैसेज में कोई मिट्टी, कोई बैक्टीरिया, कोई सीक्रेशंस, कोई फॉरेन बॉडी आई, बॉडी इमीडिएटली उस चीज़ को रिजेक्ट करने के लिए खांसी प्रोड्यूस करेगी और खांसी के दौरान बच्चा एक लंबी सांस लेता है और फिर अपने वॉइस बॉक्स को बंद करके वो हवा बाहर निकालता है। उससे एक साउंड प्रोड्यूस होता है जिसको हम खांसी कहते हैं। तो खांसी एक नेचुरल प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है